Hello, good afternoon and welcome to PME Vidya channel. You are also watching NCERT official. I am with you, Dharminder Singh. In this session, we are going to talk about One Nation and One Card, why it is important, why this is necessary, and so many things we are going to talk about in this particular session. Related to this, if you have any questions, any query, you can get back to us on our telephone number. You can see on your television screen, 8800440559. Apart from this, if you would like to send your questions through mail, of course, you can do this on official mail ID for class 9 student, which is dts.class9@cit.nic.in. To watch this program live, you can tune in PME Vidya channel number 9, and also you can watch this program live on NCERT official YouTube channel. It's time to introduce our experts. Please welcome Professor Jaya Singh. She is joining us from the studio, and she is from DESS NCERT. I welcome you, ma'am. Thank you. So, One Nation and One Card. So, first of all, we all would like to know how did the system of Russian emerged? ये तो कह रहे हम लोगों को ज़्यादा जानकारी है नहीं कहाँ से, but yes, we always use this. लेकिन आज मालूम कर लेते हैं. इसमें मैं वर्ल्ड वॉर टू के समय ले जाऊँगी. This happened during 1939 to 1945. इस समय क्या हुआ था और राशन की क्यों ज़रूरत हुई इसको मैं बताना चाहूँगी. When there was outbreak of war, there were shortage of food, medicines, and many things of this sort. Then, let me take one by one. Ji. There was shortage of food. Why was it so? The foods were processed and caned to be provided to the military officials or to the allied force. Then there were restriction imposed on transportation also. Here, common people were denied public transportation. Transportation was actually used for carrying food for the military people, or they were used to carry war supplies to the affected areas. Then there were restrictions also imposed on the import of coffee, sugar, and other essentials. But why was it so? The restriction was imposed on imports because that will check the outflow of US currency to the other countries. So these were the three reasons why such action has to be taken up. So what did US government do? US government established a Department of Public Affairs, and this department used to issue ration card. There in USA it's called ration book. And this ration book had stamps, and based on the stamps, the people were provided with their ration items, like basic essentials, oil, coffee, which are essentials for the US. These items were provided to the ration. And after rationing these items, it led to fair distribution of scarce good among the citizen of USA. So initially the system of ration started after the outbreak of Second World War. Right, चलिए तो इसकी जो पृष्ठभूमि है, जो पचमंजर था, वो द्वितीय विश्व युद्ध से हम देखते हैं, और वहाँ से लेके यहाँ तक की जो यात्रा रही है बहुत दिलचस्प रही है. आपका ध्यान मैं आकर्षित करना चाहूँगा वहाँ पर कि ये जो 1.5 साल का समय रहा है उसमें हमने देखा कि कितने मजदूर पलायन कर गए, यहाँ से वहाँ चले गए, और बहुत ही मर्मस्पर्शी वो चित्र आए, बहुत दुखांत भी थे कई. तो जो उसका इम्पैक्ट हुआ माइग्रेंट लेबर्स के ऊपर, उसको हम किस तरीके से देखते हैं? इसको मैं बाद में समाचार पत्र के कटिंग्स के माध्यम से बताना चाहूँगी. लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि जब लॉकडाउन अनाउंस हुआ था तो बहुत ही कैओस हो गया इकोनॉमी में, और इट लेड टू द लॉकडाउन लेड टू अनप्रेसिडेंटेड माइग्रेशन ऑफ लेबर्स फ्रॉम अर्बन एरियाज टू द रूरल इंडिया. फॉर डिकेड्स द लेबर हु हैड माइग्रेटेड फ्रॉम रूरल एरियाज टू द अर्बन एरियाज इन सर्च ऑफ जॉब वर लेफ्ट विदाउट एनी जॉब, without any income. So they had come to urban areas in search of job. They were engaged as domestic help. They were working in factories. They were working in construction sites. Because of the lockdown, all these were locked or stopped, and they were left with meager income or no job. They had no option but to return back to their native place.
So during the lockdown, it has already been discussed, many of the institutions, workplace, construction sites had closed. And if you refer to social medias like Twitter, Facebook, mm-hmm. WhatsApp group, you will find many sorry figures, many stories, many images of migrant labor moving from urban area to the rural areas. So the COVID-19 had not only hurt the migrant laborers, mm-hmm. they had also attacked the three sectors of the economy, that is primary sector, secondary sector and tertiary sector. All the three sectors were affected because of COVID-19. Lockdown was announced, people were not allowed to work around there. And last but not the least, had there been some food and income security, this chaos would not have been there. Mm-hmm. So COVID-19 actually introduced the need of food and income security. Here, Dhamendra, I would like to go through some cuttings which I would like to show how COVID-19 had impacted the economy. Actually, let's see. So, जैसे आप इस पिक्चर को देख रहे हैं, ये May 16, 2020 की फोटो ली गई है हिंदुस्तान टाइम्स से, इमेज ली गई है हिंदुस्तान टाइम्स में. इसमें आप देख रहे हैं जो लेबर हैं वो किसी ट्रक पर चढ़ रहे हैं जी. और अपने घर इस ट्रक के सहारे वो जाना चाहते हैं. एंड व्हाई दे आर गोइंग बैक टू द नेटिव प्लेस, दैट हैज बीन डिस्कस्ड, बिकॉज द कंस्ट्रक्शन साइट हैड स्टॉप्ड द कंस्ट्रक्शन, द फैक्ट्रीज वर क्लोज, द पीपल वर नॉट एम्प्लॉइंग देम इन द हाउस, सो दे वर लेफ्ट विदाउट द जॉब एंड हैड नो ऑप्शन बट टू फाइंड शेल्टर इन देयर नेटिव प्लेस. देर इज अनदर पिक्चर, इसमें ये ट्रिब्यून से ली गई है, ये 23 सितंबर 2021 की है. इसमें जो माइग्रेंट लेबर हैं वो पैदल जा रहे हैं और इसमें सबसे दर्दनाक चीज़ है, जो पैदल जा रहे हैं उनमें बच्चे भी हैं और ये बच्चे भी पैदल ही जा रहे हैं. दैट्स वेरी टचिंग एंड दैट्स वेरी पैथेटिक ऑल्सो. And you can see mother carrying a bag, she's standing behind the children, mm-hmm. and young migrant laborers, they're carrying huge bags to be taken to their native place. So this, we have taken it from the Tribune to show the plight of migrant labor. There is another picture. Yahan pe aap dekh rahe hain, people have raised their left hand. Mm-hmm. I think right hand. It's left. It's right hand. They are showing their arms, which has been stamped. So what does this stamped hand means? This means that these whole series of people or this whole row of people have been tested positive because of COVID-19. ये जैसे COVID-19 में क्वारंटाइन की ज़रूरत होती है, अलग रहने की ज़रूरत होती है, क्योंकि माइग्रेंट लेबर एक साथ रह रहे थे, सारे के सारे इन्फेक्टेड हो गए हैं. और ये जब भी अपने गांव में जाते थे, इनकी टेस्टिंग होती थी, दे वर नॉट अलाउड टू एंटर इवन देयर विलेज बिकॉज दे वर अफेक्टेड पॉपुलेशन. And had they been allowed, they would have affected the whole village also. इसलिए इनको यहीं पर रोका जाता था. और जब इनको यहाँ पर रोका जाता था तो इनके लिए फिर खाने की समस्या हो जाती थी, पैसे की समस्या हो जाती थी और इनका बहुत ही दर्दनाक स्थिति हो जाती थी. तो आप ये फोटो देख रहे हैं, ये माइग्रेंट लेबर दिल्ली से बिहार की ओर जा रहे हैं. एब्सोल्युटली ऐसा लग रहा है कि वो दोबारा से चित्र सामने निकल कर आ गया इन पिक्चर के माध्यम से. जो भी हमने देखा, बच्चे चल के जा रहे हैं, तमाम न्यूज वाले जो थे उनको कवर करने की कोशिश कर रहे थे, वो दर्द हम शब्दों में नहीं बयां कर सकते. आई थिंक ये उससे भी बहुत भयानक था कि जिन्होंने अपने नियर डियर को खोया है, ऑब्वियसली जो आया वो गया है उस बीमारी की वजह से. ये पूरा रो ऑफ पीपल आप देख रहे हैं अफेक्टेड, दे हैव बीन अफेक्टेड बाय द कोविड.
और इतने सारे लोग जो खड़े हुए, जो हमने देखे, जो दाएं हाथ में चित्र देखा उस पर एक मोहर भी लगा हुआ था, सभी यहाँ। आप उस एक मंजर को एक बार अपने जहन में लाके देखें कि कितना कष्ट हो जाएगा। लेकिन ये सब हमने झेला है, लेकिन अच्छी बात ये कि अब हम उससे आगे की तरफ थोड़ा सा बढ़े। चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं, और भी कुछ अच्छी दिलचस्प सी चीज़ें हम यहाँ पर समझें नेशन कार्ड के बारे में। अच्छा, इसलिए अभी तो मैं बताऊंगी नहीं कि वन ये राशन कार्ड, वन राशन कार्ड है क्या, लेकिन इसके इंट्रोडक्शन होने से हमें क्या क्या फ़ायदा, ये मैं अभी डिस्कस करना चाहूँगी। जैसे कि ये जब वन राशन कार्ड इंट्रोड्यूस हुआ तो इसके कारण जो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज बनी हुई थी वो हट गई। मतलब आपने यूपी में राशन कार्ड बनवाया है, आप महाराष्ट्र में राशन ले सकते हैं। सो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज वर रिमूव्ड एंड पीपल कुड मूव और टेक देयर राशन स्मूथली फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ द कंट्री बिकॉज ऑफ दिस वन राशन कार्ड। Then it's also a symbol of social security. मतलब ये राशन कार्ड इशू होने के कारण कोई भी मजदूर कहीं से भी, मजदूर या कोई भी व्यक्ति कहीं से भी वो राशन ले सकता है। तीसरा, राइट टू फूड इज़ द बेसिक राइट्स ऑफ ऑल सिटीजन ऑफ द कंट्री, तो ये भी इंश्योर करता है। ये तीन चीज़ राशन कार्ड इंश्योर करता है। ये किसी खास जगह पर सीमित नहीं है, इसे कहीं भी इससे सामान लिया जा सकता है। ये सोशल सिक्योरिटी का सिंबल है और लोगों की ज़रूरत को अदा करता है। चलिए, कम से कम इस चीज़ से ये तो हुआ ना मैम कि आप किसी भी परिसीमा से हों, कम से कम आपकी जो लाइफ स्टाइल वो बाधित नहीं होगी, आप चीज़ों को यहाँ उससे आदान प्रदान उसका कर सकते हैं। और इसमें लेकिन एक कॉशन है कि आप कहीं से भी राशन ले सकते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि आपने यूपी से भी राशन लिया, महाराष्ट्र से भी लिया, बंगाल से भी लिया, बिहार से भी लिया। ये चीज़ इसमें वर्जित है, और कैसी वर्जित है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। चलिए, आपने ये बेनिफिट्स तो बताया, यहीं पर एक छोटा सा सवाल जन्म लेता है, वो मैं ज़रूर आपके सामने रखना चाहूँगा, जितनी भी ऑडियंस, जितने बच्चे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, कि इस जो वन राशन एंड वन कार्ड की कंट्री की जो हम बात कर रहे हैं, उसको आखिरकार इंट्रोड्यूस करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, अगर इसको भी हम थोड़ा सा समझ लें। बेनिफिट्स तो हमने समझ लिए, तो हम हरियाणा का राशन कार्ड लेंगे। चलिए, हाँ, तो हरियाणा के राशन कार्ड में चार राशन कार्ड इशू होते हैं हरियाणा में। एक है ग्रीन कलर कार्ड, ये अबव पावर्टी लाइन के लिए है। येलो कलर कार्ड आप देख रहे हैं इसमें, जो पीली कार्ड है वो स्टेट्स बिलो पावर्टी लाइन, इन लोगों के लिए है। और 13 लाख लोगों को इस तरह की कार्ड दी गई है। फिर एक पिंक कलर का कार्ड है, वो अंत्योदय अन्न योजना का कार्ड है, राइट। और खाकी कलर का कार्ड है, वो अदर प्रायोरिटी हाउसहोल्ड का कार्ड है। ये कार्ड राजस्थान में जो कार्ड दी जाती है उनसे भिन्न है। ये कार्ड आप राजस्थान में राशन, इन कार्ड के मदद से राजस्थान में आप राशन नहीं ले सकते हैं, आप बिहार में राशन नहीं ले सकते हैं, आप तमिलनाडु में राशन नहीं ले सकते हैं, आप सिर्फ हरियाणा में राशन ले सकते हैं। इसमें हमने इसलिए इसको लगाया है, एक राशन कार्ड किस तरह से हमारे यहाँ दी जाती है और ये कैसे स्टेट स्पेसिफिक है, ये सारे हमारे राज्य के लिए राज्य के लिए ये नहीं चलता है, ठीक है। इसमें और मैं इसमें बताना चाहूँगी कि जो राशन कार्ड है जिसके तहत एसेंशियल्स या बेसिक फूड लोगों को मिल जाती है, तो दैट इंश्योर्स एटलीस्ट देयर बेसिक्स और देयर लिविंग स्टैंडर्ड्स, इन द एब्सेंस ऑफ विच दे हैव टू बाय राशन फ्रॉम द, और दे हैव टू प्रोक्योर ग्रॉसरीज फ्रॉम द ओपन मार्केट, और वहाँ पे ये चीज़ें बहुत महंगी मिलती हैं, जो शायद जो लेबर्स हैं, जो कैजुअल वर्कर्स हैं, उनके लिए खरीदना मुश्किल हो जाता है। तो ये जो खाना बेसिक चीज़ है वो भी मिलना मुश्किल हो जाता है, राइट। और फिर एक चीज़ ये भी है ना कि अत्यधिक बोझ किसी स्टेट के ऊपर ज़्यादा चला गया, पता चला आप यहाँ से गए फिर उधर से भी ले लिया, तो फिर वो जो राज्य सरकार की जिम्मेदारी है वो और भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कि जो संसाधन उसको किस तरीके से वो अवेलेबल कराएं। लेकिन ये कि किसी को भूखा ना रहना पड़े, तो यस, ये जो स्टेट पैसिफिक की बात कही, आई थिंक थोड़ी सी समझ में भी आती है कि आप जिस स्टेट में हैं वहाँ से आप इसका पूरी तरीके से लाभ ले सकते हैं। हाँ, स्टेट स्पेसिफिक कार्ड है तो जी, लेकिन ये जो वन नेशन वन कार्ड इंट्रोड्यूस हुआ है ये सारे लिमिटेशंस को
क्रॉस कर जाता है। तो एक हमारे यहाँ इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी कि कोविड 19 था, उसमें माइग्रेंट लेबर की स्थिति खराब हो गई, ठीक है। और दूसरा हमारे यहाँ कारण था ग्लोबल हंगर इंडेक्स, इसको मैं दिखाना चाहूंगी जी। हम उसी के ऊपर आने वाले थे, इससे पहले कि आप इसके बारे में कुछ बताएं, अपने ऑडियंस की तरफ से मैं ये प्रश्न पूछ रहा हूं कि बहुत बार सुना है, बहुत मैगजीन्स में भी आता है, प्रतियोगी परीक्षाओं में आपने देखा होगा, न्यूज़पेपर में देखा होगा, टेलीविजन में देखा कि ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है आखिरकार ये क्या है और भारत की जो स्थिति है इसमें वो कौन सी पोजिशन पे है। तो पहले उसका मतलब समझ लेते हैं और कैसे ये सूचकांक निर्धारित होते हैं कि कौन सा फला देश है वो इस स्थिति पर है, कैसे निर्धारित होता है। बहुत अच्छा सवाल है। एक तो मैं बता दूं भारत की स्थिति क्या है, 2020 की ये डेटा है, उसमें भारत 94 आउट ऑफ 107 कंट्रीज़ है, मतलब और भारत का स्कोर 27.2 है, बहुत ही दयनीय है जी जी। और इसमें ये भी बता दें ग्लोबल हंगर इंडेक्स में क्या मापा जाता है। एक उसमें देखा जाता है वेदर यू हैव बीन प्रोवाइडेड विद एडिक्वेट फूड एंड दूसरा द फूड विच यू आर कंज्यूमिंग हैज एडिक्वेट न्यूट्रिशन। तो दो चीज़ देखी जाती है, देर इज़ अ सप्लाई ऑफ एडिक्वेट फूड अलॉन्ग विद एडिक्वेट न्यूट्रिशन। तीसरा इसको लाने की ज़रूरत हुई है, एक अगर कोई भूखा है तो ये एक चक्र जैसी चीज़ बन जाती है, मतलब हंगर और न्यूट्रिशन कॉजेज विशियस साइकिल विच पासिस फ्रॉम वन जनरेशन टू द अनदर। देन अगर आप बच्चों को न्यूट्रिशियस फूड नहीं दे रहे हैं देन दैट हैज़ इम्पैक्ट ऑन इज फिजिकल एज वेल एज मेंटल ग्रोथ एंड देर इज़ अ फिजिकल एज वेल एज मेंटल इम्पेयरमेंट। देन बिकॉज ऑफ द पुअर न्यूट्रिशियस फूड देयर रेजिस्टेंस गोज डाउन एंड दे आर प्रोन टू डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिजीज। और ये भी है कि ये टू प्रोवाइड सेफ न्यूट्रिशियस फूड इज वन ऑफ द गोल ऑफ UN सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। सो एवरी कंट्री इज सपोज टू एनरिच दिस चिल्ड्रेन विथ अ न्यूट्रिशियस फूड। सो दिस इज अ काइंड ऑफ कंपल्शन विच इज इम्पोज बाय द UN ऑन ऑल द कंट्रीज। और इसको कैसे मापा जाए, इसके लिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स बनाई गई है और इसी ग्लोबल हंगर इंडेक्स के पैरामीटर्स पे मापा जाता है कि कोई कंट्री कितना किसी देश में कितने भूखे हैं और किसी देश में भूखे नहीं हैं। इसमें अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कैसे एक कंट्री ऐसा था जहां पावर्टी लेवल वाज एट पार विद इंडिया बट विद डेवलपमेंट उनकी पावर्टी लेवल काफ़ी नीचे चली गई है और हमारी वैसी नहीं हुई है। तो इसमें मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि ये तीन डायमेंशंस ग्लोबल हंगर इंडेक्स तीन डायमेंशन मेंशन करता है, इसके तीन पैरामीटर्स हैं। एक है कि देयर शुड बी सप्लाई ऑफ एडिक्वेट फूड, दूसरा है न्यूट्रिशियस फूड, तीसरा है चाइल्ड मॉर्टेलिटी, मतलब आपके देश में आपके जो बच्चे हैं 5 साल की उम्र तक पहुंचते हुए कितने आगे जीवित रह जाते हैं, यानी 5 साल से पहले ही हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे नहीं रह पाते हैं, तो इसको हम लोग चाइल्ड मॉर्टेलिटी कहते हैं। तो इसमें तीन चीज़ें हैं, सप्लाई देयर शुड बी सप्लाई ऑफ एडिक्वेट फूड, न्यूट्रिशियस फूड एंड चाइल्ड मॉर्टेलिटी, चाइल्ड शुड स्टे। और ये तीनों को मापने के लिए तीन ऑर्गेनाइजेशन है, एक है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, तीसरा है यूनिसेफ। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन मेजर करता है कि आपने कितना न्यूट्रिशियस फूड अपने बच्चे को दिया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन मेजर करता है आप कितना रेगुलर उनको ये खाना दिए रहे हैं। तीसरा चाइल्ड मॉर्टेलिटी, मतलब उनको कितनी सुरक्षा आपने दिया है कि वो हेल्दी वे में आपके देश में रह सके। हमारे यहाँ एक चीज़ हुई है कि चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट हमारी कम हो गई है, मतलब चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट में इम्प्रूवमेंट आई है लेकिन न्यूट्रिशन में इम्प्रूवमेंट नहीं आई है। तो ये दो चीज़ देखा गया है। और आपको एक स्केल बनी है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स की स्केल बनी हुई है जिसमें इंडिकेट करता है कि अगर आपका स्केल
50 से ज़्यादा है मतलब आपकी स्थिति बहुत ही अलार्मिंग है, 35 से 50 है तो आपकी स्थिति अलार्मिंग है, 20 से 35 है तो ये सीरियस है, 10 से 20 है मॉडरेट है, और लेस देन 9.9 है तो ये लो है। हमारा देश 20 से 35 के बीच में है मतलब सीरियस कंडीशन है, और चाइना 9.9 पे आ गया है मतलब उसकी स्थिति इतनी सुधर गई है। इसको और हम कंट्री के माध्यम से दिखाना चाहते हैं, चाइना में देखिए लेस देन 5 है स्कोर, श्रीलंका में 16.3 है, नेपाल में 19.5 है, बांग्लादेश में 20.4 है। जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनका ग्लोबल हंगर इंडेक्स हमसे अच्छा है, और हमारा ग्लोबल हंगर इंडेक्स इन देशों से बहुत ही नीचे है, इसलिए हमारा स्कोर है 27.3, स्लाइटली अबव अफगानिस्तान। या अफगानिस्तान, चलिए एक चीज़ तो आपने बोली, 94 107 में से 94 जो रैंकिंग में मिली है वो हमारे बच्चों को समझा दिया जाए कि 107 में से 94 मतलब जितना आप नीचे की तरफ नंबर रहेंगे उतना ही आपकी स्थिति बहुत बेहतर है। हाँ, लेस देन 5 मतलब कि आपके यहाँ बहुत कम भुखमरी है, और जितना जैसे 50 एंड मोर है तो आपके यहाँ बहुत ज़्यादा भुखमरी है। वो तो फिर तो ये है अफ्रीकन, बहुत सारे स्टेट्स जो अफ्रीकन कंट्रीज में हैं वो इसी सीरियस, वेरी सीरियस उस वाले स्केल में है। एक्चुअली जब आप इन चीजों को देखेंगे ज्योग्राफी में पढ़ेंगे तो काफी सारी चीजें वहां से निकल कर आएंगी। तो दो चीजें हुई हैं, एक तो माइग्रेंट लेबर्स हमारे यहाँ कोविड-19 में उन्हें प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है, दूसरा हमारा ग्लोबल हंगर इंडेक्स बहुत लो है, तो हमें इसको इम्प्रूव करने की जरूरत है। 5 मिनट का समय हमारे पास अभी भी बाकी है और जल्दी से समझ लेते हैं 2-3 चीज़ें और भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। एक टर्म हमने सुना है ONORC, वन नेशन वन राशन कार्ड। अच्छा, इसका ये फुल फॉर्म हो गया ONORC, ठीक है, और इसका जो रिलेशन है राशन कार्ड और विमेन से उसको हम कैसे इसको जोड़ के देखेंगे वो भी समझ लेते हैं। हाँ, इसमें आपको पहले आपने पूछा है ONORC क्या है, ये मैं बता दूँ, ये लीगल डॉक्यूमेंट है, इसे चैलेंज नहीं की जा सकती है, और इट इंश्योर्स बेसिक एसेंशियल्स टू ऑल द पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री, और ये दिस कार्ड इज इशूड बाई द डिपार्टमेंट ऑफ फूड एंड कंज्यूमर अफेयर्स, और इट कैनॉट बी डिनाइड टू एनी सिटीजन, इट इज़ अवेलेबल फॉर ऑल द सिटीजन, और स्पेशली इस कार्ड को यूज़ करते हैं जो BPL पे हैं या फिर स्लाइटली APL पे हैं। और ये कार्ड कैसे काम करता है, इसमें दो पोर्टल हैं, एक है IMPDS, दूसरा है अन्न वितरण। IMPDS मतलब इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और अन्न वितरण, जैसे मान लीजिए बिहार से कोई लेबर दिल्ली में आया, उसके पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड में ही हैज़ ऑल द बेसिक्स ऑफ हिज बायोमेट्रिक्स, राइट, और इसको मैच करते हैं जो अन्न वितरण में जो डेटा है उससे मैच करते हैं। अगर ये मैच हो गया इसका मतलब ही इज़ अ लीगल बेनिफिशियरी एंड ही शुड बी गिवन राशन इन दिल्ली आल्सो। दिस इज हाउ राशन इज प्रोवाइडेड टू अ लेबर फ्रॉम बिहार इन दिल्ली ऑन द बेसिस ऑफ वन कार्ड। हियर न्यू कार्ड हैज़ नॉट बीन इशूड। और इसमें ये भी हम बता दें, जैसे अगर ये वन नेशन वन कार्ड इशू नहीं होता तो जो बिहार का लेबर है वो दिल्ली में आता तो इसे राशन नहीं मिलती, और इसे ओपन मार्केट में ख़रीदना पड़ता जो भी आवश्यकता की चीज़ है जो बहुत महंगी होती हैं और शायद इसके लिए असंभव हो जाता। अब वो आराम से दिल्ली में भी राशन ले सकता है। आवश्यक शर्त यही कि जो उसमें मानक दिए हुए हैं वो मिलने चाहिए, वो अगर मैच हो गया तो फिर राशन आसानी से मिल जाएगी राइट। चलिए, कितनी कमाल की ये बात थी, लेकिन अब बात तो फिर वही हो जाती है ना कि अगर ये वन नेशन और वन कार्ड की जो हम बात कर रहे हैं, अगर ये सुविधा केवल कोविड के चलते आई है ऐसा हम मानकर चले, पहले से नहीं थी द्वितीय विश्व युद्ध से लेकर तक तो राशन कार्ड थी, हमने दिखाया आपको हरियाणा वाला, हरियाणा में जो राशन कार्ड है वो हरियाणा में चलेगा, राजस्थान में जो कार्ड इशू होगा वो राजस्थान में चलेगा। अब ये एक कार्ड है जो कि डिजिटली मैनेज्ड है, कहीं भी चल सकता है, नियम आपके पास आप अपना आधार कार्ड दीजिए, उसे मैच करेंगे अन्न वितरण में जो डिटेल्स है, अगर मैच कर जाता है आप दिल्ली से राशन ले लीजिए, आप
तमिलनाडु से राशन ले लीजिए, आप केरल से राशन ले लीजिए, कार्ड एक ही है, मतलब कार्ड एक ही है। ये एक अच्छी बात हुई। हाँ। और जितने भी मजदूर गए थे, पलायन कर रहे थे, उनके लिए एक अच्छी बात हुई कि चलो भूख से तो खैर नहीं मरना होगा, भले फैक्ट्री नहीं स्टार्ट हुई है, कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं स्टार्ट हुआ है, तब तक हम सर्वाइव कर सकते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे न्यू नॉर्मल हुआ, हम आगे की तरह कोई चीजें फिर सामान्य सी होती चलेगी। हाँ। आगे भी उम्मीद करते हैं कि चीजें और भी सामान्य होंगी। वक्त हमारे पास इतना ही था। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर जया सिंह जी, आपने इतनी कमाल की बातें, इतनी अच्छी अच्छी बारीकियां हमारे दर्शकों तक पहुंचाई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जितने भी दर्शक इस प्रोग्राम को देख रहे थे उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जाने की कहीं भी जरूरत नहीं। अगला जो सेशन है वो है मैथमेटिक्स का फॉर क्लास 9। एक छोटे से ब्रेक के बाद देखते रहिए पीएमई विद्या चैनल।